भाईजान बात पता क्या है कि ये बहुत पुराना रवाज था देसी टोटके। ये हमारे जो बुजुर्ग हैं वो भैंसों पे किया करते थे। बिल्कुल ऐसे, ठीक है ना। तो अब वो रवाज नहीं रहा। सही है। ना ही अब उनका असर रहा है उन टोटकों का। तो बेहतर है वो तो सीमन ही है। ठीक है, ठीक है ना, क्योंकि सीमन अब अपनी मर्जी का अच्छा सीमन रखवाएं। मैं तो यही कहूँगा, अल्लाह ने बहुत दिया सर। ये मैंने जो जानवर हैं सारे ये प्रॉफिट से ही बनाए हैं। तो अल्लाह का करम है। अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम सलाम। सर क्या हाल चाल है, खैरियत? जी अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्लाह पाक की ज़ात का। सर सबसे पहले अपना और अपने फार्म का तारफ़ करवा दें। जी मेरा नाम मोहम्मद उमर फ़ारूक गुज्जर है और मेरे फार्म का नाम बागड़ी कैटल फार्म। सर बागड़ी मतलब ज़रा दोस्तों के लिए वजाहत कर दें। जी बिल्कुल जी, मेरे दादा जान का नाम हाजी अली अहमद बागड़ी और हमारी गोत है बागड़ी, हम बागड़ी गुज्जर हैं। ठीक हो तो गया। मेरे दादाजी का नाम हाजी अली अहमद बागड़ी था, तो मैंने अल्लाह पाक के करम से अपने दादा अबू जान के नाम से अपने फार्म का नाम बागड़ी कैटल फार्म रखा है। अच्छा उमर भाई, हमें ये बताएं कि ये फार्म शुरू करने से पहले आप क्या कर रहे थे? जी मैं पहले तो पढ़ता था, तो पढ़ाई से फारिग हुआ तो शौक़ था एक डेयरी फार्मिंग का, तो अल्लाह के करम से ये शुरू कर दिया अल्लाह का नाम लेके। अच्छा सर ये बताएं कि बिज़नेस तो और भी काफ़ी सारे थे, आपने डेयरी फार्म का इंतखाब ही क्यों किया? सर एक तो हमारे बड़े हैं जो वो भी इसी काम में ही हैं, ठीक है, डेयरी के काम में, लेकिन ये है कि वो इतना गाय वगैरह नहीं, भैंसें वगैरह थी। सही ठीक है। तो आजकल तो आपको पता है कि हर बंदा ही जो काउ फार्मिंग है उसकी तरफ आ रहा है। जी जी। तो अल्लाह पाक के करम से ये शौक़ था एक, और बड़ों का भी शौक़ था, तो इसीलिए इस फील्ड में आ गया। ठीक हो गया। उमर भाई ये बताएं कि आपके इस फार्म का कुल रकबा कितना है? जी ये मेरा जो रकबा है कुछ 4 कनाल है। ठीक है जी। इसमें कवर कितना है? ये कवर है जो हमारा अपना 18/130। जब आपने फार्म शुरू किया उस वक्त कितने जानवरों के लिए बनाया था जी, और अब ये कितने जानवरों के लिए? जी जब हमने ये शुरू किया था तो मेरे पास 10 जानवर थे। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास 45 जानवर हैं। तो 10 जानवरों से मैंने ये शुरू किया था। ठीक है माशाल्लाह। आपके ख्याल में अक्सर फार्मर जो हैं वो कौन सी गलती करते हैं फार्म बनाते हुए? सर फार्मर जो गलतियां करते हैं, गलतियां तो ये देखें कि मैं आपको बताता हूं कि अगर आप जो पैसे इन्वेस्ट करते हैं शेड बनाने में, तो मैं ये कहता हूं कि आप अपना शेड उस तरीके से बनाएं कि आप अपने जानवर भी ले सकें। जी बिल्कुल। ठीक है, ये नहीं कि आपके पास 20 लाख रुपया है आप 15 से 16 लाख शेड पे ही लगा दें। ठीक है, ठीक है ना, आप अपने जानवरों पे काम करें, अपने जानवर लें। ठीक है ना, जब मैंने काम शुरू किया था तो मेरे पास 10 जानवर थे। मैंने ये देख लें, आपको सादा सा नजर आ रहा है। जी, तो इसी में अल्हम्दुलिल्लाह मेरे 45 जानवर हैं और अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र अल्लाह पाक का कि आसानी से गुजारा हमारा हो रहा है। आपके फार्म पर ब्रीड कौन सी है? जी मेरे पास हॉल्स्टन फ्रीजन जो है वो क्रॉस ब्रीड है। क्रॉस कौन सा? जी कुछ मेरे पास साहिवाल और फ्रीजन क्रॉस है। ठीक है। कुछ में अमेरिकन फ्रीजन क्रॉस है। ठीक है जी, मुख्तलिफ यानी कि चोलस्तानी फ्रीजन क्रॉस में भी मेरे पास जानवर मौजूद हैं फार्म पे। फार्म के लिए जानवर आपने कहाँ से खरीदे थे? जी हमने मुख्तलिफ फार्मों से ये जानवर खरीदे थे। ठीक है। मंडियों से भी हमने लिए। ठीक है। लेकिन जो हमें बहुत बेहतर मिले वो फार्मों से मिले हैं। हमारा मुख्तलिफ फार्मों के साथ कॉन्टैक्ट होता है, तो वहाँ से हमने खरीदा। अच्छा उमर भाई हमें ये बताएं कि जानवर फार्म के लिए खरीदते वक्त किन बातों का ख्याल रखना ज़रूरी होता है? जी ये बहुत अच्छा सवाल किया आपने। सबसे पहली बुनियाद ये होती है कि जानवर किस तरह का लें। जी जी। तो सर ये मैं कहूँगा कि जब जानवर आप लेते हैं तो सबसे पहले उसकी हाइट देखें। ठीक है, कि जानवर की हाइट क्या है। ठीक हो गया जी। उसकी लेंथ देखें। सही है। उसकी रिब्स यानी कि पसलियों का फासला देखें। ठीक है। उसकी टांगों का साइज देखें। सही है। ठीक है, उसके अडर क्वालिटी देखें, उसके जो थान है उनका फासला चेक करें क्या फासला है। सही है। तो फिर आप डिसाइड करें कि वो जानवर जनाब किस तरह, फिर आपको पता चलेगा। अच्छा उमर भाई हमें ये बताएं कि एक जानवर से आप अपने फार्म पर कितना अरसा दूध लेते हैं? जी ये बात जो आपने की है, हम जो जानवर का दूध है, हम जब प्रेगनेंसी शुरू हो जाती है जानवर की, ठीक है, प्रेगनेंसी के फर्स्ट मंथ से लेके हम उसका 7 मंथ तक, ठीक है, हम उसको 2 माह जो होते हैं प्रेगनेंसी के वो रेस्ट देते हैं, यानी कि 8वां और 9वां मंथ। ठीक है, 7 माह हम उससे दूध लेते हैं प्रेगनेंसी शुरू होने के बाद। ठीक हो गया जी। अच्छा उमर भाई ये बताएं कि गाय को प्रेग्नेंट किस मौसम में करवाना बेहतर होता है? जी जो हमारा मौसम है या गर्म मौसम है यहाँ का, तो मेरे ख्याल में जो है नवंबर, दिसंबर, जनवरी और फरवरी, ये माह अच्छे माह हैं जानवर को प्रेग्नेंट करवाने के। इसमें रिपीट के जो चांस हैं वो बहुत कम होते हैं।
अच्छा जी, आप अपने फार्म पे जो प्रेग्नेंट जिन गाय वगैरह को करवाते हैं तो वो बुल से करवाते हैं या आप कोई इंजेक्शन वगैरह? नहीं, हम सीमन इंसामिनेटी करवाते हैं, सीमन लिखवाते हैं। सही है, ठीक है ना। बाकी बुल भी हमारे पास बहुत अच्छा बुल है। सही है। तो अगर कोई जानवर ऐसा हो जो सीमन पे ना ठहर रहा हो तो हम उसको बुल से करवा देते हैं क्रॉस, लेकिन वो हमारे पास अच्छा बुल है। अच्छा, आपके ख्याल में बुल से ज्यादा बेहतर रहता है या सीमन? नहीं जी, जो बेहतर है वो तो सीमन ही है। ठीक है, ठीक है ना, क्योंकि सीमन अब अपनी मर्जी का अच्छा सीमन रखवाएं, मैं तो यही कहूँगा। अच्छा, अपने इस इलाके में कौन सी ऐसी जगह है जहाँ से अच्छा सीमन मिल जाता है? दोस्तों के लिए ज़रा उसकी वजाहत कर। जी, मेरे भाई हैं, मेरे दोस्त भी हैं अपना हमारे चिचावतनी में, अपना डॉक्टर नईम गुज्जर साहब। ठीक है। हम उनसे मेरा मैं कॉन्टैक्ट है, वो मैं उनसे लेता हूँ। CRI का मैं सीमन इस्तेमाल कर रहा हूँ, कुछ डेयरी डोमेन का कर रहा हूँ। ठीक हो गया। तो ये डॉक्टर नईम साहब जो आपने बताया है, इनकी मतलब कोई दुकान वगैरह या कोई? जी, इनका वेटनरी स्टोर है, अपना कमर मेडिकल स्टोर, काले रोड, चिचावतनी। अच्छा उमर भाई, हमें ये बताएं कि आप अपने इस फार्म पे जानवरों के लिए साइलेज, वंडा या सब्ज चारा क्या इस्तेमाल कर रहे हैं? जी, जो जानवर का हम इस्तेमाल कर रहे हैं खाने के लिए, वो तो हम वंडा ही इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है, ठीक है। तो अपना जो दूध के लिए इस्तेमाल करते हैं, बाकी जो उनके चारे में हम साइलेज इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है। तो बाकी हरा जो सब्ज चारा है वो हम बहुत कम यूज़ करते हैं। ये बरसन आ गया है तो ये बरसन यूज़ कर रहे हैं, थोड़ा बहुत ऐड कर लेते हैं, बाकी साइलेज ही चलता है। 45 जानवरों के लिए कितना सब्ज चारा होना चाहिए, कितने एकड़? सारे जो 45, अगर आपके पास साइलेज नहीं है तो इनके लिए 10 एकड़ भी कम है। ठीक है, अगर आपने इनको सही रखना है। सही है। लेकिन हम सब्ज चारा बहुत कम डालते हैं। ठीक हो गया जी। साइलेज आप इनके लिए कितना बनाते हैं साल का? सर, हम साल का तकरीबन 20 एकड़ का। 20 एकड़ 45 जानवरों के लिए काफी हो जाता है जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा उमर भाई, ये बताएं कि एक जानवर को, जो दूध वाला जानवर है आपका, जी जी, एक दिन में कितना वंडा उसको डालते हैं या कितना डालना चाहिए? जी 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 सर, हम जो वंडा है वो दूध के हिसाब से डालते हैं। मसलन कैसे? मसलन हम अगर किसी जानवर का 3 किलो दूध है ना, तो उसे हम 1 किलो वंडा डालते हैं। ठीक है, ठीक है। अगर 6 किलो है तो उसे 2 किलो। अगर मिसाल के तौर पे जानवर के नीचे 12 लीटर दूध है, तो मैं मिसाल दे रहा हूँ, जी जी, तो हम उसको जनाब 2 किलो वंडा सुबह, 2 किलो शाम। और भाई हमें ये बताएं कि अपने फार्म पे जानवरों का इलाज देसी टोटके से करते हैं या डॉक्टर वगैरह से राब्ता होता है? जी जी भाईजान, बात पता क्या है कि ये बहुत पुराना रवाज था देसी टोटके। ये हमारे बुजुर्ग हैं, वो भैंसों पे किया करते थे। बिल्कुल ऐसे, ठीक है ना। तो अब वो रवाज नहीं रहा। सही है। ना ही अब उनका असर रहा है, उन टोटकों का बहुत कम हो गया है। जी जी बिल्कुल। और ये जो जानवर है ना, ये वाले जो फ्रीजियन होल्स्टाइन फ्रीजियन क्रॉस जानवर हैं, ये वो बर्दाश्त भी नहीं करते वो देसी टोटके। वो इतने गर्म, ये लहसुन वगैरह लोग देते थे, जी जी, ठीक है ना, तो ये वो बर्दाश्त भी नहीं करते। सही तो है। हम जो हैं वो मेडिसिन ही यूज़ करते हैं ज़्यादा। सही है। तो बाकी मसाला वगैरह तो ये प्याज वगैरह ये तो चलता ही रहता है। अच्छा उमर भाई, आखिर में हमारे दोस्तों के लिए आप उनको क्या मशवरा देना चाहेंगे जो डेयरी फार्म कर रहे हैं या करना चाहते हैं? तो उनके लिए आपका क्या मशवरा होगा? सर, जो डेयरी फार्मिंग ये बहुत अच्छा काम है। ठीक है, करना चाहिए, इसमें इंटरेस्ट लेना चाहिए इंसानों को। जी, मेरे भाइयों को इंटरेस्ट लेना चाहिए, बहुत बेनिफिट है इसमें। मैं ये कहूँगा कि अगर अब महंगाई बहुत ज़्यादा है सर। जी जी बिल्कुल। तो जो 20-25 लीटर से प्लस दूध देने वाले जानवर हैं, गाय है, वो 4.5-5 लाख से आपको कम नहीं मिलेगी। जो अच्छा जानवर है इतने में मिलेगा, इससे कम नहीं मिलेगा। नहीं मिलेगा, बिल्कुल। तो हम जो है, हमारा जो तबका है ये मीडियम सा तबका है। जी जी बिल्कुल ऐसे ही। तो हम अफोर्ड नहीं कर सकते, एक बंदा 2 गाय लेनी है तो 10 लाख तो बनने। बिल्कुल, ठीक है ना। जी जी। तो मैं उनको ये मशवरा दूंगा कि आप हीफर्स लाएं। ठीक है, वैड़े जिसे हम कहते हैं। जी जी, आप हीफर्स लेके आए, वो तकरीबन अच्छी हीफर्स है, वो आपको 1.25 लाख 1.5 लाख में अच्छी हीफर्स मिल जाएगी। जी जी, बहुत अच्छी हीफर्स 1.25 लाख 1.5 लाख में मिल जाएगी। बिल्कुल अच्छी हीफर आपको इतने में मिल जाएगी। उसको तैयार करें, मैं खुद हीफर्स लेके आता हूँ, हीफर्स तैयार करता हूँ अपनी। ठीक है ना। तो आप हीफर्स तैयार करें, अल्लाह पाक आपको इंशाल्लाह कामयाब करेगा। तो भाई बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। थैंक यू सर। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आपके काम में बरकत अता फरमाए। बहुत मेहरबानी सर। अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम सलाम।